बोल दो इसकी हाँ मालिश। चौकोस खाई दो। आपने देखा था बहन की कैसे मालिश करती है मौसी? ऐसे करती है। और हमेशा क्या करती है फिर? रोती है। क्यों रोती है? इधर आ। सर पे लगाती है। इधर आओ, उधर नहीं आओ, इधर आओ, मम्मा की वीडियो ले रही है। इधर आ, बहन के पास आओ, उतनी दूर नहीं जाओ। इधर आ, इधर आ, बैठो। आपको हमेशा कैसे बुलाती है? बुला के दिखा। हाँ, इतना मीठा लगता है मुझे ये। एक बार फिर बोलो। देखा कैसे हैंड्स करती है, स्नैप करती है ना फिंगर्स को। हाँ ऐसे करती है, ऐसे करती है। और उसका टॉय कैसे हिलाती है बैठ के? ऐसे हिलाती है। वो कितनी खुश होती है, कितनी खुश होती है। पारी बेटी है, देखो कितनी खुश हो रही है। कौन लेता है? दादा। भाई नहीं, भाई नहीं लेता, वो भी ख्याल रखता है जैसे आपको ख्याल रखती है ना? है ना? चूहा लेता है। ओह, चूहे को मैं डांट दूंगी कि ओमिशा के टॉय नहीं लेना। ओमिशा के हैं, आप ख्याल रखना ओमिशा के टॉयज का। चूहे को धप कर देना, ठीक है? हाँ, एक बार फिर बुलाओ ओमिशा को। फिर से बुलाओ। कितनी प्यारी बोलाती है, बहुत प्यारी मीठी आवाज है। अब ये अपना मालिश करके बैठी हुई है, देखो चालाक होती जा रही है ये। मुंह अपना उंगलियां अपने डालती है माउथ में। हैं? नहीं, उसको नहीं चला। ठीक है, ओके।